एक हेलीकॉप्टर पहाड़ों के ऊपर उड़ रहा था और उसकी खुली खिड़की से एक बेर का पका हुआ बीज नीचे पथरीली सूखी जमीन पर आ गिरा। रात को हल्की बारिश हुई जिससे बीज को नमी मिली। कुछ दिनों में एक नन्हा बेर का पौधा उगाया, लेकिन तेज धूप और गर्म हवा से वह सूखने लगा। तभी एक दयालु तोता रोज अपनी सोच में पानी भरकर लाता और पौधे पर डाल देता। 1 महीने में वह पौधा बड़ा होकर एक घना सुंदर बेर का पेड़ बन गया। तोता भी उसकी ठंडी छांव में 19 बैठकर आराम करने लगा। एक दिन एक लकड़हारा तेज दिन उताता और पेड़ को काट कर ले गया। तोता बेबस होकर रोता रह गया। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं।